देखो रोनाल्डो के हाथ से पहली ट्रायलिंग हो रही, हालांकि रोनाल्डो ने बनाई गाड़ी, फिर से हम ही चला रहे थे बनाए जब से, मगर रोनाल्डो की पहली राउंड रहेंगी। देख सकते रोनाल्डो कैसे चलाते गाड़ी, तो देखो रोनाल्डो कैसा चला रहे गाड़ी। रोनाल्डो ने गाड़ी बनाई, रोनाल्डो ने गाड़ी बनाया और हम चला रहे थे, मगर मैं बोला रोनाल्डो तुम मारो एक बार चक्कर देखेंगे। अब रोनाल्डो ने फर्स्ट राउंड ली गाड़ी की, तो देख सकते गाड़ी का लुक